किलर कफ सिरप कोल्ड ड्रिप की वजह से छिंदवाड़ा में अब तक 19 मासूम बच्चों की जान जा चुकी है। लगातार बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश पर केंद्र और राज्य की टीमों ने उन कंपनियों पर जांच शुरू की जो कफ सिरप बनाती हैं। जांच के दौरान ही इंदौर की ARC फार्मास्यूटिकल कंपनी भी अब जांच के दायरे में आ चुकी है। कंपनी को बंद कर दिया गया है, ताला लगा है, क्योंकि गंभीर लापरवाहियां मिली हैं। हालांकि ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश पर उन कफ सिरप बनाने वाली कंपनियों पर रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन किया गया था, उसमें बड़ी खामियां मिली हैं और रिपोर्ट जो है वो लगभग 89 पेज की है। 89 पेज की रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि कंपनी के अंदर कफ सिरप बनाने के लिए फंगस वाले पानी का इस्तेमाल किया जा रहा था। फंगस वाले पानी का इस्तेमाल किया जा रहा था। तस्वीरों में इस वक्त आप ARC फार्मास्यूटिकल्स कंपनी को देख रहे हैं। इस कंपनी को बंद कर दिया गया है और इस कंपनी के अंदर कफ सिरप का निर्माण काम चल रहा था। अंदर की कुछ और तस्वीरें दिखाते हैं कि आखिर इस कंपनी के अंदर कैसे कुछ दवाइयां बनाई जा रही थी। तमिलनाडु के श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की तरह ही यहाँ पर बड़ी लापरवाही मिली है और ठीक उसी की तरह गंदे तरीके से यहाँ पर कफ सिरप का उत्पादन किया जा रहा था और यहाँ से कई सारी दवाइयाँ अलग अलग राज्यों में भेजी भी जा चुकी हैं। हालांकि तत्काल ही इन कंपनियों के सिरप पर रोक लगा दी गई है और इस वक्त इसको लेकर बड़ी जांच चल रही है। लेकिन 89 पेज की जांच रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि कंपनी में लगभग 216 खामियों का मिली है। 216 खामियों का जिक्र है उस रिपोर्ट में और जिसमें 23 क्रिटिकल है। इनमें बताया गया कि यहाँ फंगस वाले पानी से सिरप बनाकर प्लास्टिक के गंदे डिब्बों में रखा गया था, फिर इस गंदे और बदबूदार कपड़ों से छानकर बोतलों में भरा जा रहा था। जिस डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा में गड़बड़ी से बच्चों की मौत हुई है, उसे जांचने की प्रक्रिया कंपनी के पास नहीं मिली है। कंपनी के पास तैयार फार्मूलेशन में इन दोनों की अशुद्धियों की जांच का भी कोई इंतजाम नहीं है। दवाइयों के स्टोरेज के लिए तय तापमान भी मेंटेन नहीं मिला। यहाँ इंस्पेक्शन 3 दिन तक चला। बता दें कि ARC कंपनी में बना सिरप डीफ्रॉस्ट भी छिंदवाड़ा की दवा दुकान से जब्त किया गया। सबसे बड़ी जानकारी सामने आ रही है कि ARC कंपनी में जो दवाई बनी थी, जो सिरप बनी थी डीफ्रॉस्ट, वो छिंदवाड़ा की एक दवाई दुकान से जब्त भी कर लिया गया। लगभग 27 से 29 सितंबर के बीच 5 सदस्यीय टीम ने कंपनी में जांच की और यहां सिरप उत्पादन पर तत्काल रोक लगा दिया गया। यह तस्वीर दिखा रहे हैं आपको, बड़ी लापरवाही है। देख सकते हैं आप कितनी गंदगी है और इस गंदगी में कफ सिरप बनाई जा रही थी। इन्हीं जो तस्वीर देखेंगे आप, ये जो बोतल्स हैं, इन बोतल्स में ये कफ सिरप भरा जा रहा था और जो इस कफ सिरप तैयार हुआ था उसमें कहीं भी ये निर्देश या सूचना नहीं दिया गया था या ये इंस्ट्रक्शन नहीं था कि 4 साल से कम उम्र के बच्चों को ये दवाइयां नहीं देनी है। और ऐसी कई सारी खामियां मिली है, 200 से ज़्यादा बड़ी खामियां मिली हैं और जिसमें 23 क्रिटिकल खामियां हैं। ये तस्वीर देख रहे हैं आपको, ये दवा बनाने वाली कंपनी है। इस तरीके से इंदौर के ARC जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है, वहाँ पर दवाइयाँ बनाई जा रही थी। ये पैकेट्स की हम तस्वीर दिखा रहे हैं। ये एक्सक्लूसिव तस्वीर है न्यूज़ 18 पर। न्यूज़ 18 की ग्राउंड जीरो में ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। लगातार कफ सिरप बनाने वाली कंपनी और कफ सिरप से जुड़ी हुई खबरों को लेकर न्यूज़ 18 ग्राउंड जीरो मौजूद है। न्यूज़ 18 के रियलिटी चेक में आज एक बड़ी लापरवाही मिली है इंदौर के ARC फार्मास्यूटिकल से। हमने तस्वीर दिखाई जहां पर खराब तरीके से दवाई का निर्माण काम किया जा रहा था। तो सबसे हैरानी की बात है कि जो सिरप में शक्कर मिलाने के लिए यानी जो चाशनी तैयार की जा रही थी, वो गैस चूल्हे पर बनाई जा रही थी। जब यहां पर टीम पहुंची तो टीम भी देखकर हैरान रह जाती है कि कितना बड़ा लोगों के जान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा था। हालांकि यहां से जो दवाइयां बनकर बाजार तक पहुंची हैं, उस बैच को तत्काल रोक लगा दिया गया है, कंपनी के उत्पादन पर रोक लगा दिया गया। लेकिन लगातार ये बेखौफ कंपनियां लोगों की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ठीक श्रीसन, तमिलनाडु के श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की तरह ही ARC फार्मास्यूटिकल कंपनी में भी कफ सिरप तैयार किया जा रहा था। हालांकि कार्रवाई की बात कही जा रही है, रोक लगा दिया गया, लेकिन न जाने और ऐसे कितने सारे फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं जो इस तरीके के से कफ सिरप बना रही है, मासूम बच्चों की जान के साथ खिलवाड़ कर रही है। हालांकि अब ड्रग कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश पर लगातार बड़ी कार्रवाई देखने को मिल रही है। प्रदेश सरकार एक्शन मोड पर है और लगातार ड्रग्स डिपार्टमेंट की रेड भी जारी है। वीडियो जर्नलिस्ट डल्ला साथ मिथेश गुप्ता, न्यूज़ 18 इंदौर।